सो हेलो गाइज, वेलकम बैक टू द न्यू वीडियो। तो आज हम लेकर आए हैं उत्तरायण के लिए ये हॉर्न। तो इसको बजा के देखते हैं कैसा बजता है। इसका आवाज तो शायद आसपास के लोगों के पास जा नहीं रहा होगा, तो इसलिए हम थोड़ा कुछ नया करते हैं, एक्सपेरिमेंट वाला। तो चलिए दिखाते हैं, इसको फेंक देते हैं और नया बनाते हैं एक। तो हम लेकर आ चुके हैं 250 साल पुराना एक बहुत बड़ा हॉर्न। अब इसमें लगाने वाले हैं ये वाला जो हमने लाया है बाजार से। इसको लगाते हैं इसमें और इसको ही बजाएंगे। तो बजाने वाले भाई थोड़ा इधर आओ। तो अब इसको बजाते हैं और देखिए इसका आवाज कैसा आता है। तो फाइनली इसको कर दिया रेडी। अब लेकर जाते हैं जहां पर लोग पतंग चढ़ा रहे हैं, वहां पर हम इसको बजाएंगे। तो चलिए आपको दिखाते हैं। तो फाइनली हम आ चुके हैं जहाँ पर ये लोग पतंग उड़ा रहे हैं, और ये जब पतंग काटेगा तो उसके बाद हम बजाएंगे इसको। तो भाई भाई पतंग काट दे, चल हम तेरे लिए इसको बजा देते हैं। तो भाई ने पतंग काट दिया है, भाई बजाओ जोर से इसको। बजा बजा। तो आई होप कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, और ऐसे ही वीडियो हम आपके लिए लाते रहेंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर से कर देना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट में। जय हिंद, जय भारत।